ये है वो हेलीकॉप्टर, बहुत ही ज्यादा कमाल का, उससे भी ज्यादा महंगा है और उससे भी ज्यादा प्यारा। अभी तक मैंने भी इसको जो नहीं देखा है। यार पैकेजिंग तो बहुत तगड़ी आई है। पहले मैं आपको बताता हूँ इसके अंदर क्या क्या है। भाई इसकी बैटरी देख कितनी बड़ी है गाइस। ये कुछ पाने पुने हैं इसके। हेलीकॉप्टर का विंग देखो इतना बड़ा है। मनीष रिमोट देख इसका। गाइस चार्जर बहुत प्यारा है इसका यार। वो मनीष देख, हमने लाइक कर दिया, बस एक जने ने किया है, वो रहा सामने। इसने नहीं किया, भाई ने। भाई करना लाइक, भाई चमन बोल भाई को लाइक कर दे यार भाई। ओ भाई, तो ये है टाइटेनियम आर्मी के लेवल की चीज। अभी तो मैं डिब्बे